बैक पेन का बहुत ज़्यादा था, बैठ नहीं सकता था, उठ नहीं, खड़ा होकर मैं 5 मिनट रह नहीं पाता था। 90% मैं रिकवर हूँ। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज मैं पेन अवे सेंटर गुवाहाटी से फिर एक बार मेरे पास एक पेशेंट आए हैं। जानेंगे, बात करेंगे क्या प्रॉब्लम लेकर आए थे यहाँ पे। हेलो, क्या नाम? नमस्कार, क्या नाम है आपका? मेरा प्रसन्नजीत बख्शी। प्रसन्नजीत बख्शी। हाँ जी। ओके, तो यहाँ किस कारण से आना हुआ पेन अवे सेंटर? पेन है ये, जैसे कि अप्रैल महीने के फर्स्ट वीक में मेरा बैक पेन का बहुत ज़्यादा था, खराब, मतलब बैठ नहीं सकता था, उठ नहीं, खड़ा होकर मैं 5 मिनट रह नहीं पाता था। तो भैया ने बोला कि पेन अवे सेंटर के बारे में। फिर भैया के साथ ही यहाँ पे आके आपसे कांटेक्ट हुआ। ग्रेट, तो आपको भैया को भी धन्यवाद जाता है। तो ठीक है, अब ये रिजल्ट हम बाद में डिस्कस करेंगे। पहले आज ट्रीटमेंट का कुछ क्लिप्स आपको दिखाते हैं। आशा करता हूँ आपको पसंद आएगा, और पसंद आएगा तो आप शेयर कीजिए, क्योंकि आपका एक शेयर से किसी का दर्द अच्छा हो सकता है ना? आप भी वीडियो देखा है आपने? हाँ जी। आने से पहले वीडियो देखे थे, आपका वीडियो भैया दिखाया था, उस ओके, वजह से मेरा। ओके, कुछ डर लगा था देख के? हाँ, देख के छटक पटक कुछ? 100% लगेगा वो तो। लगने का बात ही है, साउंड निकलता है, वो देख के तो मैं बिल्कुल मैं डर गया था। तो आने का मन था क्या? आने का मन था, लेकिन पहले मैं डिस्कस कर लूँ आपसे, वो मैं सोच रहा था। तो पहला दिन आके ट्रीटमेंट नहीं लेके पहला कंसल्टेशन पहला जब आए थे मेरे पास कंसल्टेशन के लिए आए थे। फिर बाद में जब मैंने बता दिया तो मैंने बोला पहला दिन शायद दर्द बढ़ेगा, तो बोलते हैं थोड़ा ज़्यादा बढ़ेगा क्या? अब डर गए पूरा। डरने के बाद अब दोनों भाई आपस में बात कर रहे हैं कि ट्रीटमेंट करें ना करें। मैंने बोला आप सोच लीजिए बाहर जाके, अगर मन हो तो कर लीजिए। तो उसके बाद ट्रीटमेंट लिया। फिर भैया ने बोला कर लो, आया जो तुम कर लो। तो बस उसी से हौसला मिला है। अभी तो मैं 90 आउट ऑफ 100% 90% मैं रिकवर हूँ, मतलब श्योर। बस, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लूज छोड़ेंगे, ढीला छोड़ेंगे, लूज छोड़ेंगे, ढीला ढीला छोड़ दीजिए इसको। दोनों ओके, लूज ओके, लूज, ढीला छोड़ेंगे, ढीला ढीला ढीला, बस। अभी करवट लेकर उठ के बैठेंगे आप। पूरा ढीला, हाथ ढीला छोड़ दीजिए। ओके, ढीला छोड़ेंगे। अभी चल कर देखेंगे आप कैसा लग रहा है। अभी ठीक, जो 10% यहाँ पे 10% यहाँ पे जो प्रॉब्लम था वो भी थोड़ा ठीक है। 10% पैर में बचा हुआ। यहाँ पे लग रहा था,
बाकी तो 4 दिन में तो यहाँ पे ही बाकी जो प्रॉब्लम था 10% का, यहाँ पे हल्का हल्का दर्द कर रहा था, तो वो भी थोड़ा ठीक ही लग रहा है अभी। चलिए अभी हमारा जनता जनार्दन को और एक गुड मैसेज देते हैं। हाँ, कि जैसे जितना भी अच्छा लग्जरी व्हीकल हो, मतलब गाड़ी हो, अगर वो ख़राब होता है मैकेनिक के पास आता है, मैकेनिक उसको ठीक कर सकता है। ठीक करने के बाद मैकेनिक उसको भेज देगा घर जाने के बाद अगर वो गाड़ी का मालिक वापस अगर उस गाड़ी को रफली चलाए तो फिर वो गाड़ी ख़राब हो सकता है, लेकिन मेंटेन करके चलाए तो गाड़ी ठीक चलेगा। तो मुझे भी लगता है कि पूरा मेंटेन आप करेंगे, गाड़ी ठीक चलेगा। ठीक है ना। मैंने इनको जो समझाया है बताया है, और अगर मेंटेन करने में भूल होगा, कुछ प्रॉब्लम होगा, हड़बड़ी हो जाएगा तो थोड़ा बहुत पेन आ सकता है, उसके लिए हम जिंदा हैं, टेंशन की कोई बात नहीं है, है ना। श्योर। कहाँ से आए हैं आप? काहिली पड़ा, गुवाहाटी से। गुवाहाटी। हाँ जी, गुवाहाटी मेट्रोपॉलिटन से ही है आप। ग्रेट। हंस के सर बस।